तो फाइनली गाइस हमारे इंडियन बाइक के ड्राइविंग गेम का न्यू अपडेट आ चुका है। बट गाइस काफी लोगों को न्यू अपडेट में आने वाले न्यू ट्रैक्टर का चीट कोड नंबर नहीं पता है। तो गाइस आप लोग अपने गेम के अंदर न्यू ट्रैक्टर को कौन सी चीट कोड नंबर से स्पॉन करा सकते हो, चलो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले गाइस मैं आपको न्यू चीट कोड नंबर बता देता हूँ न्यू अपडेट का, फिर गाइस मैं आपको न्यू ट्रैक्टर का कोड बता दूंगा। तो गाइस आप अपने गेम के 1391 डाल करोगे तो आपके गेम के अंदर गाइस मर्सिडीज कार स्पॉन हो जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हो। और गाइस आप लोग इसका कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे मैंने कलर चेंज कर दिया है। एंड दोस्तों आप लोग कार मॉडिफिकेशन फीचर के अंदर जाके आप लोग मर्सिडीज कार को मॉडिफाई भी कर सकते हो। इससे पहले जो गाइस आपको मिलिट्री कार देखने को मिला था उसको हम लोग मॉडिफाई नहीं कर सकते, बट इस बार के अपडेट के अंदर जो मर्सिडीज कार आया है दोस्तों इसको हम लोग मॉडिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हो मैंने इसके रिम का कलर चेंज कर दिया है, साथ ही व्हील्स को चेंज कर दिया और गाइस मैं व्हील्स के साइज को इंक्रीज भी कर दिया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने आगे वाले व्हील्स के साइज को इंक्रीज कर दिया है, पीछे वाले व्हील्स के साइज को भी इंक्रीज कर दिया है। एंड चलो गाइस एक बार ड्राइव करके भी देख लेते हैं। एंड गाइस मैं आपको यहाँ पे ट्रैक्टर का भी कोड बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो पहले तो मैं आपको मर्सिडीज कार को ड्राइव करके दिखा देता हूँ। एंड गाइस यहाँ पे आप लोग इसका इंटीरियर देख सकते हो, इसका जो इंटीरियर है वो काफी ज्यादा रियल लग रहा है, आप लोग देख सकते हो। एंड भाई साहब ये काफी ज्यादा स्पीड भी भागती है दोस्तों। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको गेम के अंदर मिल जाता है मर्सिडीज कार। तो चलो गाइस मैं आपको न्यू अपडेट में आने वाले अब नेक्स्ट कोड बता देता हूँ, यानी कि ट्रैक्टर का कोड बता देता हूँ कि ट्रैक्टर को आप लोग कौन से चीज नंबर से स्पॉन करा सकते हो। चलो पहले हम लोग यहाँ पे कार से उतरते हैं। तो ट्रैक्टर का कोड बताने से पहले गाइस मैं आपको इंस्टॉल का भी कोड बता देता हूँ, क्योंकि काफी लोगों को इंस्टॉल का कोड नहीं पता है। तो गाइस अगर आप लोग STALL1 लिखोगे, इंस्टॉल 1 लिखोगे तो आपके गेम के अंदर गाइस फर्स्ट इंस्टॉल आ जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हो। इसी तरह से अगर आप लोग इंस्टॉल 2 लिखोगे तो गाइस आपके गेम के अंदर इंस्टॉल 2 आ जाएगा, यानी कि दोस्तों पानी पूरी इंस्टॉल आ जाएगा। ओ भाई यहाँ पे गेम कट चुका है, कोई बात नहीं। चलो गाइस मैं आपको यहाँ पे थर्ड इंस्टॉल का कोड बता देता हूँ। तो मैंने आपको 2 इंस्टॉल का कोड बता दिया है। थर्ड वाले इंस्टॉल को स्पॉन कराने के लिए दोस्तों आपको आरएस टूल में डाल करना पड़ेगा STALL3। जैसे दोस्तों आप लोग इंस्टॉल 3 लिखोगे तो आपके गेम के अंदर थर्ड नंबर का इंस्टॉल देखने को मिलेगा, जो कि दोस्तों आइसक्रीम इंस्टॉल है। इसी के साथ में अगर आप लोग इंस्टॉल 4 लिखोगे तो फोर्थ नंबर का आपको इंस्टॉल देखने को मिलेगा, जो कि दोस्तों हमारा चाय इंस्टॉल है। तो मैंने आपको यहाँ पे इंस्टॉल का कोड बता दिया है। हाँ गाइस मैं आपको तो एक चीज बताना भूल गया, न्यू वाले अपडेट के अंदर दोस्तों न्यू वाला हाउस आया है। तो पहले तो गाइस मैं आपको न्यू वाला हाउस बता दे रहा हूँ कहाँ पे देखने को मिलेगा, फिर दोस्तों मैं आपको ट्रैक्टर को स्पॉन करा के दिखाऊंगी कि कौन सी चीज के नंबर से आप लोग ट्रैक्टर को स्पॉन करा सकते हो। तो पहले तो मैं आपको न्यू वाला हाउस दिखा देता हूँ। एंड गाइस न्यू वाले हाउस पे मैं आपको ट्रैक्टर का चीट कोड नंबर बता दूंगा, स्पॉन करा के भी दिखाऊंगा, ड्राइव करके भी दिखाऊंगा। तो आपको क्या करना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना है। तो पहले तो दोस्तों मैं आपको न्यू अपडेट में आने वाले न्यू हाउस पे लेके चलता हूँ, जो कि गाइस डेवलपर ऐड किए हैं आप लोग के डिमांड पे। तो चलो हम लोग यहाँ से चलते हैं। तो चलो मैं आपको लोकेशन बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको हाउस से निकलना है, और हाउस से निकलने के बाद गाइस आपको राइट हो जाना है, जो कि आप लोग देख सकते हो हम लोग राइट हो चुके हैं। फिर दोस्तों आपको इस वाले रोड को फॉलो करते हुए जाना है। तो इस वाले रोड को आप लोग भी फॉलो करते हुए जाना। एंड जैसे आप लोग इस वाले रोड को फॉलो करते हुए जाओगे फिर दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, पूरे एयरपोर्ट को क्रॉस कर लेना है और यहाँ से फिर से आपको राइट हो जाना है। और गाइस ये जो मर्सिडीज कार है ना, इसका ड्रिफ्ट भी लगता है काफी ज्यादा अच्छा है। एंड गाइस इस वाले रोड में आपको आ जाना है, और जैसे आप लोग इस वाले रोड में आ जाओगे एंड दोस्तों यहाँ से आपको लेफ्ट हो जाना है। और जैसे दोस्तों आप लोग लेफ्ट हो जाओगे तो यहाँ पे आपको न्यू अपडेट में आने वाले न्यू हाउस देखने को मिल जाएगी। आप लोग बोल रहे थे कि भाई इंडियन थीफ ऑटो का हाउस ऐड करवाओ, तो देखो यार डेवलपर यहाँ पे इंडियन थीफ ऑटो का हाउस ऐड करती है। एंड चलो गाइस इस वाले हाउस में देखते हैं कि इस वाले हाउस में क्या क्या देखने को मिलता है। आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा ही रियल लग रहा है गाइस इंडियन थीफ ऑटो का हाउस। यहाँ पे दोस्तों न्यू वाला स्विमिंग पूल भी बना दिया गया है। एंड देखते हैं भाई इसमें हम लोग स्विमिंग कर सकते हैं या फिर नहीं। तो भाई इसमें तो हम लोग स्विमिंग कर नहीं सकते, चलो हम लोग बाहर निकलते हैं। एंड गाइस मैं आपको इस हाउस का सीक्रेट चीजें भी बताऊंगा। तो यहाँ पे देखो हम लोग हाउस के अंदर आ चुके हैं। बगल में दोस्तों आपको गैरेज देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे अभी फिलहाल के लिए कोई भी व्हीकल्स नहीं है, यहाँ पे आप लोग व्हीकल्स को स्पॉन करा सकते हो। एंड ये रहा गाइस हमारा कैरेक्टर का बेडरूम, और यहाँ पे आपको बेड भी लगा हुआ देखने को मिल जाता है, सोफा चेयर टेबल भी। एंड भाई बाहर का भी व्यू देख सकते हो, काफी ज्यादा मस्त है। एंड इसके बगल में ही दोस्तों आपको किचन देखने को मिल जाता है, मैं आपको किचन भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो किचन, एंड साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको डाइनिंग टेबल भी देखने को मिल जाता है। एंड इधर पे कुछ इस तरह से किचन बनाया गया है। एंड चलो मैं आपको ऊपर वाले फ्लोर पे लेकर चलता हूँ। तो ऊपर वाले फ्लोर पे जाने के लिए यहाँ पे आपको स्टेयर मिल जाती है, जिसकी मदद से आप लोग ऊपर वाले फ्लोर पे जा सकते हो। तो देख सकते हो हम लोग ऊपर वाले फ्लोर पे आ चुके हैं। एंड ऊपर वाले फ्लोर पे भाई आओगे तो सेम टू सेम गाइस इंडियन थीफ ऑटो का ही हाउस देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो टीवी है, इधर दोस्तों वार्डरोब बनाया गया है, जहाँ पे आप लोग ड्रेस चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे ड्रेस चेंज करने का तो ऑप्शन नहीं आता है, बट आप लोग फोन से ड्रेस को चेंज कर सकते हो गैलरी वाले ऑप्शन में जाके। एंड चलो गाइस मैं आपको गेमिंग रूम भी दिखा देता हूँ। आपको पता है इंडियन थीफ ऑटो के
अंदर गेमिंग रूम भी रहता है। तो ये रहा दोस्तों गेमिंग रूम, जहाँ पे दोस्तों अभी ऑफ करके रखा गया है मॉनिटर वगैरह को, यानी कि हमारा सिस्टम ऑफ है। यहाँ पे बड़ा सा चेयर देखने को मिल जाता है। तो ये जो हाउस है पूरा सेम टू सेम दोस्तों आपको इंडियन थीफ ऑटो का देखने को मिल जाता है। तो ये वाला हाउस आपको कैसे लग रहा है कॉमेंट करके जरूर बताना। और इस हाउस का सेक्रेट चीजें बताता हूँ। तो इस हाउस का सेक्रेट चीजें है दोस्तों, इसके ऊपर आपको हेलीपैड भी देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप लोग हेलीकॉप्टर को स्पॉन करा सकते हो। एंड इस वाले हाउस को कौन सी चीज के नंबर से स्पॉन कराना है, कैसे स्पॉन कराना है, चलो मैं आपको बताता हूँ। एंड हाँ दोस्तों, मैं आपको ट्रैक्टर का भी कोड बता देता हूँ कि कौन सी चीट कोड नंबर से आप लोग अपने गेम के अंदर ट्रैक्टर को स्पॉन करा सकते हो। तो ट्रैक्टर का जो चीट कोड नंबर है वो चलो गाइस हम लोग हाउस पे चल के मैं आपको बताऊंगा। तो चलो यहाँ पे मर्सिडीज कार को स्पॉन करा लेते हैं एंड चलते हैं हाउस पे। एंड वहां पे मैं आपको बताता हूँ दोस्तों न्यू वाले ट्रैक्टर का, यानी कि मॉडिफाइड ट्रैक्टर का चीट कोड नंबर। ओके गाइस, हम लोग आ चुके हैं हाउस पे। एंड चलो मैं आपको जल्दी से कोड बता देता हूँ न्यू वाले ट्रैक्टर का, जिससे आप अपने गेम के अंदर न्यू ट्रैक्टर को स्पॉन करा सकते हो। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने अपने गेम के अंदर गाइस न्यू मॉडिफाइड ट्रैक्टर को स्पॉन करा लिया है। और इस वाले ट्रैक्टर को आप लोग भी अपने गेम के अंदर ले सकते हो। कैसे ले सकते हो और इसका चीट कोड नंबर क्या है दोस्तों, चलो मैं आपको बताता हूँ। तो अभी गाइस आप अपने गेम के अंदर डाल करते हो 1391, तो दोस्तों आपके गेम के अंदर मर्सिडीज कार देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग देख सकते हो। गाइस अभी आपको गेम के अंदर एक ट्रैक्टर देखने को मिलता है, जिसका चीट कोड नंबर मैं आपको बता देता हूँ। तो उसका चीट कोड नंबर है दोस्तों 5643। अभी आप लोग 5643 डाल करोगे तो आपके गेम के अंदर दोस्तों ये वाला ट्रैक्टर देखने को मिलेगा, ट्रॉली वाला ट्रैक्टर देखने को मिलेगा। तो मैं आपको मॉडिफाइड ट्रैक्टर का कोड बता देता हूँ। सबसे पहले गाइस मैं आपको न्यू वाले हाउस को ऐड करना बता देता हूँ कि न्यू वाले हाउस को कैसे ऐड करना है। तो न्यू वाले हाउस को ऐड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और व्हाट्सएप चैनल पे आपको न्यू हाउस का यानी कि इंडियन थीफ ऑटो हाउस का लिंक मिल जाएगा। तो वहां से आप लोग को हाउस के लिंक को कॉपी कर लेना है। उसके बाद गेम को ओपन करके आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन के अंदर जाना है, फिर दोस्तों मोड स्लॉट्स में जाना है और इंटर टेक्स्ट के जगह पे आपको क्या लिखना है, तो इंडियन थीफ ऑटो हाउस लिख देना है, ताकि आपको याद रहे कि कौन सी स्लॉट्स के अंदर आप लोगों ने इंडियन थीफ ऑटो के हाउस को डाला है। तो ये देखो मैंने मोड स्लॉट्स के अंदर गाइस इंडियन थीफ ऑटो हाउस लिख दिया है। उसके बाद गाइस बैक करके आपको अपने गेम को ओपन कर लेना है। और जैसे आप लोग अपने गेम को ओपन कर लेते हो गाइस, उसके बाद क्या करना है, तो आपको चले जाना है सीधे इंटरनेट वाले ऑप्शन के अंदर। तो वहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, तो वहां पे आपको पेस्ट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और जैसे दोस्तों आपको पेस्ट करने का ऑप्शन देखने को मिल जाए, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट लिंक को पेस्ट नहीं कर देना है, पहले आप लोग अपने फोन के डाटा को ऑन कर लेना। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं अपने फोन के डाटा को ऑन कर लिया है। और फोन के डाटा को ऑन करने के बाद ही आपको यहाँ पे लिंक को पेस्ट करना है। लिंक आपको हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन एंड व्हाट्सएप चैनल पे देखने को मिल जाएगा, दोनों जगह से आप लोग लिंक को कॉपी कर सकते हो। एंड यहाँ पे इंटरनेट वाले ऑप्शन के अंदर इंडियन थीफ ऑटो हाउस के लिंक को पेस्ट कर सकते हो। जैसे आप लोग लिंक को पेस्ट कर दोगे तो प्लीज वेट का ऑप्शन आएगा और कुछ देर के बाद यहाँ पे फाइल लोड हो जाएगा। देखो हमारा फाइल लोड हो चुका है। तो फाइल लोड हो जाने के बाद आप लोग अपने फोन के डाटा को ऑफ कर लेना और उसके बाद आपको अपने गेम को रीस्टार्ट कर लेना है। तो चलो मैं अपने गेम को रीस्टार्ट कर लेता हूं। एंड जैसे दोस्तों आप लोग अपने गेम को रीस्टार्ट करोगे, आपके गेम के अंदर इंडियन थीफ ऑटो का हाउस ऐड हो जाएगा। और कौन से लोकेशन पे दोस्तों आप लोगों को इंडियन थीफ ऑटो का हाउस देखने को मिलेगा मैंने आप लोगों को बता दिया है। तो आप लोग न्यू वाले मर्सिडीज को यानी कि 1391 से स्पॉन करा के आप लोग इंडियन थीफ हाउस के लोकेशन पे जा सकते हो। तो मैंने आप लोगों को लोकेशन बता दिया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ये वाले मॉडिफाइड ट्रैक्टर का यानी कि न्यू स्वराज ट्रैक्टर का चीट कोड नंबर, कौन सी चीट कोड नंबर से आप अपने गेम के इस स्वराज ट्रैक्टर को स्पॉन करा सकते हो। तो दोस्तों अभी आप अपने गेम के 5643 डाल करते हो तो आपके गेम के अंदर गाइस ये वाले ट्रैक्टर देखने को मिलता है, जिसमें आपको ट्रॉली लगा हुआ रहता है। एंड मॉडिफाइड ट्रैक्टर को स्पॉन करने के लिए दोस्तों आपको डाल करना पड़ेगा 05643। जी हाँ दोस्तों, आप लोग को 05643 डाल करना पड़ेगा। अभी आप लोग डाल करोगे तो यहाँ पे दोस्तों स्पॉन नहीं होगा। एंड जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, अभी आप लोग गाइस अपने गेम के अंदर 300 डाल करते हो तो यहाँ पे आपको टार्जन कार देखने को मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग 0300 डाल करते हो तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या देखने को मिलता है, मॉन्स्टर टार्जन कार देखने को मिलता है, यानी कि बड़ा वाला आपको टार्जन कार देखने को मिलता है। तो गाइस आप लोग 5643 डाल करोगे तो ये वाला ट्रैक्टर देखने को मिलेगा। और गाइस 05643 डाल करोगे तो आपके गेम के अंदर गाइस न्यू वाला ट्रैक्टर देखने को मिलेगा। और वो ट्रैक्टर हमारे गेम के अंदर ऐड होने वाला है। और गाइस वो ट्रैक्टर का आप लोग ऐड करने का कमेंट भी कर रहे थे। तो अगर गाइस आपको ये वाले ट्रैक्टर यानी कि न्यू स्वराज ट्रैक्टर आने वाले अपडेट के अंदर ऐड करवाना है तो वीडियो को नीचे आधी सीधी कमेंट कर दो। अगर गाइस आप लोग वीडियो को नीचे आधी सीधी कमेंट कर दोगे तो डेवलपर हमारे गेम के अंदर ये वाले ट्रैक्टर को यानी कि न्यू स्वराज ट्रैक्टर को ऐड कर देंगे। और इसका चीट कोड नंबर क्या रहने वाला है मैंने आप लोग को बता दिया है। तो ऐड होते ही आप लोग चीट कोड नंबर डाल के अपने गेम के अंदर स्पॉन करा सकते हो। तो ये वाली स्वराज ट्रैक्टर अगर आपको आने वाले अपडेट के अंदर चाहिए तो वीडियो के नीचे आप लोग आधी सीधी कमेंट कर दो, डिमांड कर दो। अगर आप लोग आधी सीधी कमेंट कर दोगे, डिमांड कर दोगे तो डेवलपर इसको ऐड कर देंगे। और ऐड होते ही मैं आपको स्पॉन करा के भी दिखाऊंगा। वैसे तो मैं आपको चीट कोड नंबर बता ही दिया है, तो स्पॉन करा के भी दिखाऊंगा। इसका
कलर वगैरह चेंज करके भी दिखाऊंगा एंड मॉडिफाई करके भी दिखाऊंगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, न्यू वाले स्वराज ट्रैक्टर का सीधी कमेंट कर देना है, डिमांड कर देना है, ताकि आने वाले अपडेट के अंदर आपको ये स्वराज ट्रैक्टर देखने को मिल जाए। और ऐड होते ही मैं आपको इसका चीट कोड नंबर बता दूंगा, जिसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस कर लेना। गाइस इंडियन बाइक ड्राइविंग गेम का ये वाला अपडेट कैसा लगा मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, और आने वाले अपडेट के अंदर क्या ऐड करवाना चाहते हो वो भी कमेंट करके बता दो, क्योंकि वर्क स्टार्ट होने वाला है। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो आज की वीडियो को इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर, तक के लिए लव यू, टाटा बाय बाय।